नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है दिल से। और मैं हूं यादव और आप देख रहे हैं लीला छतरी चैनल। आज हम बात करने वाले हैं एक जो विटामिन के दर से है। ये विटामिन जैसा चीज़ है। ये आप सर्दी खांसी या माने किसी आम बीमारी दुर्बलता के लिए भी आप खा सकते हैं। और इसके लिए हम बात करते हैं आज ये कौन सी चीज़ है। तो इसके लिए आपको क्या क्या फ़ायदा है, तो आइए देखते हैं और बताते हैं। सबसे पहले मैंने मेडिकल स्टॉप से ख़रीदा है, आप देख सकते हैं। लेकिन मैंने अभी अभी जस्ट लेके भी आया और सोचा आप लोग को बता दूं। लेकिन मैंने इससे पहले भी एक बार ट्राई करके देख चुका हूं, तो इसलिए आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। यदि आपने भी ऐसा ट्राई किया है या नहीं किया है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए और क्या आपको लगता है, कैसा आपको मतलब फील होता है। तो आपको मैं ये बताना चाहता हूँ, जी हाँ, ये च्यवनप्राश आप देख सकते हैं। ये च्यवनप्राश है। ये बच्चों को सर्दी वगैरह होता है, जो ठंडा का भी जो मौसम चल रहा है, इसमें बच्चों का जो सर्दी जुकाम वगैरह होता है, रात को कॉफ़ होता है, जैसे कि सो नहीं सकते, बहुत गहरा कॉफ़ आता है, जैसे कि साउंड लगाता है। तो इस समय में आप चाहे बड़े हो चाहे बुजुर्ग हो या किसी भी लोग के लिए हो, ये आपको सबसे बेहतरीन दवा साबित हो सकता है। हाँ, आपने खाया होगा, ये मैं ज़रूर मानता हूँ, आपने च्यवनप्राश खाया होगा। लेकिन आपने जो च्यवनप्राश खाया होगा, आपने जैसे कि एक ग्लास में पानी ले ली, या इसमें मैंने उसे 1 चम्मच डाल के या 1.5 चम्मच डाल के आपने इसको मिक्सिंग करके उसके साथ पिया होगा। या तो दूध के साथ डालकर उसे 1.5 चम्मच डाल के या 1 चम्मच डाल के आप उसको मिक्सिंग करके पानी में या दूध में आप किसी भी तरह से पिए होंगे। लेकिन मैं आपको इसको मैं जो ट्राई करके खुद ही आजमा कर और खुद ही मैंने ये देखा है करके, तो मैं सोचा आप लोग जानते भी होंगे, नहीं भी जानते होंगे, तो आप सभी के लिए ये वीडियो है। और यदि आपने आजमाया नहीं है तो ज़रूर आजमाइएगा। और क्या है ये प्रोसेस, कैसा लगा, ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के आप हमें कह सकते हैं आपको कैसा लगा। तो बात करते हैं हम च्यवनप्राश की। तो ये च्यवनप्राश जो है, इसमें तो सारी गुण तो आपको दिखाई दे रहा होगा। आप देख सकते हैं इसमें सारे प्रोसेस ही, सारा जितना जो है कुछ है सब लिखा हुआ है। इसके बारे में आप लोगों को पता है और मुझे भी पता है। मैं इतना मतलब आपको पूरा इसके डिटेल्स पढ़ने जाऊं तो बहुत समय लग जाएगा और वीडियो भी थोड़ा लंबा हो जाएगा। इसीलिए मैं आपको बताता हूँ शॉर्ट तरीका, ताकि आप इसको यूज कर सकें। जैसे कि आपको थोड़ा सा बदन में दर्द होता है, जैसे कि बदन को पूरा मतलब किसी ने मतलब जकड़ के रखा है, ऐसा आपको महसूस होता है, तो आप सबसे पहले बदन, जैसे कि हमारा बदन कभी काल ऐसा हो भी जाता है सबके लिए। जैसे कि हमारे देश में कई बीमारियां हैं, मलेरिया है, ऐसे कुछ डेंगू सेंगू वगैरह, ऐसा बहुत कुछ बीमारी होता है। लेकिन ये डेंगू की बात अलग है। लेकिन जो मलेरिया जो सिस्टम होता है, वो मलेरिया के जैसे एक बीमारी होता है। जिनके बदन में एक बार मलेरिया पकड़ लेता है, वो डॉक्टर के पास जाके दवाई तो कर लेता है, अच्छा भी हो जाता है, लेकिन उसके शरीर में एक उसके छोटा सा तुझ जो होता है वो रह जाता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि बीमारी वो रह जाता है, ऐसा बात नहीं है कि वो बीमार खराब डॉक्टर से मतलब पूरा छुटकारा उसको मिल जाता है, ये मैं नहीं कहना चाहता हूँ। मैं कहना चाहता हूँ उसका छोटा सा एक आदत रुक जाता है, वो उसी के बदन में रुक जाता है। वो ज़िंदगी जाएगा नहीं, जब तक ऊपर वाला के पास पहुँच जाएगा तभी वो पहुँचने वाला है, इससे पहले नहीं पहुँचने वाला। तो इसके लिए क्या होता है, तो ये मैं भी मलेरिया के एक पैसेंजर हूँ, जैसे कि पेशेंट हूँ। तो मुझे भी मलेरिया है। मैं ज़्यादा ठंडा पर नहीं रह सकता और ज़्यादा गर्म पर मैं भी नहीं रह सकता। ज़्यादा गर्म होने पर अचानक बदन को जैसे मुर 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 करता है, जैसे कि आपके बदन को कोई काट रहा है अंदर से, ऐसा होता है। तो आप दवा खाएंगे तो पैरासीटामोल खाएंगे, निमोसलाइट वगैरह खाएंगे, ये सब मार्केट से इजीली मिल जाता है, बिना डॉक्टर को दिखाए हुए 2-4 टैबलेट हम लेके खा सकते हैं। लेकिन मैं ऐसा को खाता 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 हैरान हो चुका हूँ। देखिए बिल्कुल मतलब ये क्या होता है कि आपको बिल्कुल क्लियर नहीं होता है। जो 5 मिनट 10 मिनट के लिए होता है और एक दिन के लिए होता है। और मेरे को बदन में जो होता है, जैसे कि आपको मलेरिया है, तो आपको खाने में ज़्यादा से ज़्यादा मशरूम, इसको बहुत आप ध्यानपूर्वक सुनिएगा, मशरूम
यानी कि छातू के नाम से भी जाना जाता है। ये मशरूम आप बिल्कुल मत खाइए। ये मशरूम आपका बदन का दर्द, जो गांठी गांठी में दर्द होता है, घुटने में दर्द होता है, ये सब उठते बैठते, और आपको घर के ऊंची सीढ़ियाँ हो तो आपको पैर रख के जब जाना होता है तो आपके घुटने में दर्द होता है। जैसे कि ये सब घुटने होते हैं, ये सब घुटने में दर्द होता है। तो आपको ये घुटना में दर्द होना, आवाज़ आना, टिक टिक करके आवाज़ आएगी चढ़ते समय, और आपके बदन जैसे फेफड़े में सांस ही ना हो, उसी तरह इस तरह के मैंने हो जाता है आपको। जैसे कि मैं यहाँ पर मेरे इस रूम में आने के लिए मुझे कम से कम 20 सीढ़ी, जो सीढ़ियाँ होती है, 20 सीढ़ी के स्टेप होता है, उस सीढ़ी का मतलब पार करना होता है। तो मैं कभी काल क्या करता हूँ, 5 लीटर 10 लीटर सुबह शाम पानी या कुछ भी चीज़ वेट वाला चीज़ लेके ऊपर आ जाता हूँ, तो मेरे को मतलब ऐसा महसूस नहीं होता है। लेकिन जब मैं मशरूम के सब्जी, यानी कि मशरूम का जो सब्जी होता है, मैंने खा के देखा, 2-3 बार मैंने ट्राई किया, कम से कम 4 बार से ज़्यादा मैंने ट्राई कर चुका हूँ। ये खाता हूँ तो मुझे अचानक ऐसा हो जाता है, क्योंकि मैं मलेरिया पेशेंट हूँ, और मेरे बदन में एकदम, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, जो मैंने मुरमुराहट होती है, जैसे कि मैंने ऐसा जगड़ रहा है, लगता है आपको कोई अंदर से मैंने पकड़ के दबा रहा है, जैसे नींबू के रस चूस रहा है, उसी तरह बदन को पकड़ लेता है। तो यदि दोस्त आपके भी ये हालत है और आप भी इससे छुटकारा पाते हैं, चाहे भले आप मलेरिया के पेशेंट ना हो, और चाहे आप दूसरा ही आपको ऐसे समस्या है, तो भी आप इसके लिए छुटकारा पा सकते हैं। आपको रात के समय खाना पीना खा लेने के बाद सबसे पहले आपको ये च्यवनप्राश ले लेना है। इसको आप ऐसा कीजिए, ज़्यादा तो नहीं चाहिए, आप इसको करीबन 3 चम्मच निकाल लीजिए, और 3 चम्मच निकालने के साथ शहद है, शहद यानी कि मधुमक्खी का जो रस होता है, इसको आप 2 स्पून ले लें। 2 स्पून च्यवनप्राश ले लेंगे तो आपको 3 स्पून करीबन इसको देना होगा। यदि आप 1.5 जब चम्मच देते हैं च्यवनप्राश को, यानी कि 1.5 इसको डालते हैं, तो आपको ये क्या होता है, शहद का ज़रूर होता है इसमें, तो आप उसको शहद मिलाइए। भले इसमें शहद मिक्स हो या ना हो, ये तो मुझे मतलब नहीं है, लेकिन आपको मैं जो कहता हूँ वो आप करके देखिए। एक कटोरे में, कांच के बोल में ले लीजिए और उसमें डाल दीजिए शहद, और आपके साथ तुलसी का जो पत्ता होता है, जो हमारे जो हिंदू लोग तो कई है ऐसे हैं कि घर में बिना तुलसी के पौधे वाला घर होता ही नहीं है। तो आप, यदि आपके पास किसी कारण मर भी गया हो या कुछ हो भी गया हो, तो आप किसी पड़ोसी के घर से आप ले सकते हैं, और उस तुलसी के पत्ते, यानी कि 10 पत्ते या 20 पत्ते, आप जितना सकते हैं, आपको कितना मिल जाए, ज़्यादा नहीं, आप उसको इकट्ठा करके 2 टेबल स्पून इसका जूस बना लें। क्योंकि इसमें भी ये चीज़ है, और इसमें भी ये चीज़ है, ये क्योंकि अब पहले से ऑलरेडी मिक्सिंग है, और इसके बाद ये क्या होता है कि कंपनी ने तो इसमें हर किस्म डाल के बनाया है, लेकिन जो हम हाथों से बनाते हैं ये ज़्यादा कारगर साबित होता है। तो आप इसको डालकर 2 टेबल, ये मान के चलिए 2 टेबल स्पून च्यवनप्राश को आप डाल देंगे। जैसे कि इसको हम आपको दिखा भी देते हैं, ये मैंने सिल तोड़ा नहीं है, आपको सिल तोड़ के दिखा देंगे ये कैसा है। ये काफ़ी मतलब पैकेट अच्छा होता है भैया, देखने में तो, हाँ, ये देखिए ब्लैक कलर का है, आप देख सकते हैं। तो ये आप इसको डाल सकते हैं, ये क्योंकि बहुत गाढ़ा होता है तो इसको आपको डालना पड़ता है। लेकिन आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, आपको दूध बिल्कुल नहीं डालना है। जी हाँ, आप यदि दूध डाल देंगे, या गाय के दूध हो या पैकेट दूध हो या कुछ भी दूध हो, आप यदि दूध डाल देंगे तो आपका बना हुआ काम बिगड़ गया। यदि आपको टाइफाइड वगैरह होगा, अंदर में बुखार आ रहा है, तो आप उस समय में दूध डाल के यदि खा देंगे तो आपको क्या होता है, निमोनिया का चांसेस बढ़ जाता है, टाइफाइड का चांसेस हो जाता है। तो इसीलिए आप दूध बिल्कुल मत डालिएगा, आप खाली इतना चीज़ डालिए, जो तुलसी का जूस होता है उसको आप डालिए, और 2 टेबल स्पून च्यवनप्राश डालिए। यदि ज़्यादा गाढ़ा लगता है, आप पीना नहीं सकते हैं, आपको थोड़ा तकलीफ होता है इसमें, पीने में अच्छा नहीं लगता है, गला में पकड़ता है, ऐसा लगता है, तो आप पानी डाल दीजिए। बिस्लेरी वाटर है तो बिस्लेरी वाटर डाल दीजिए थोड़ा सा, और उसको चम्मच से अच्छा से मिक्सिंग कर दीजिए। शहद को भी मिक्सिंग कर दीजिए। 2 टेबल में 1.5 होने से भी हो जाता है, लेकिन आजकल मार्केट से शायद जो होता है वो अच्छा नहीं मिलता है। शायद तो आपको कई पहाड़ी इलाका से आपको लाना पड़ता है, इसके लिए थोड़ा कष्ट होता है। अच्छा प्योर ओरिजिनल होना पड़ेगा, जो चीनी का
बनाया होता है बाज़ार में, मधुमक्खी का छत्ते लगा कर रख देता है, बाल्टिंग वगैरह ऐसे आपने देखा होगा। लेकिन इसमें कोई अच्छा काम नहीं होता, ये आपको मैं पहले ही बता देता हूँ। और बाज़ार से जो ख़रीदते हैं आप, ये बिल्कुल काम नहीं हो। जो हम अपना घर से बनाते हैं या किसी के मधुमक्खी के छत से सामने, आँखों के सामने से हम, जैसे कि एक छोटे बोतल में हम ले लेते हैं 2 सीसी 1 सीसी कुछ दवाई के लिए। ऐसे तो हम तो घर पे बिल्कुल, ये तो आधा लीटर यानी कि करीबन सीज़न में हम 1 लीटर तो ज़रूर रखते हैं। लेकिन कहीं मेरे पहाड़ी इलाका में हमारे जान पहचान के घर है, दोस्तों के घर है, तो हम वहाँ पर जाते हैं 6 महीना 7 महीने में। तो पहला नंबर में मधुमक्खी का जो जूस होता है ये लेने के लिए मैं पहले नंबर जाने से पहले 2 दिन पहले मैं बताता हूँ। और ये रोटी के साथ जो होता है, इसको लपेट के खाने में भी बहुत बढ़िया लगता है। मैं इसको पहले से खा कर आया हूँ बचपन से, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। और मैं इसका जो जूस वगैरह निकालने का कारोबार भी मैं पहले से बहुत करता आया हूँ। तो आप इसको डालकर, जैसे मैंने अभी कहा, कटोरी में आप डाल दीजिए। 2 टेबल इसको च्यवनप्राश को डालिए, 2 टेबल स्पून। उसके बाद आप तुलसी के जस्ट 1 टेबल स्पून, आपको यदि नहीं मिला 1 चम्मच ही डाल दीजिए। 1 चम्मच जैसे तैसे आप जूस डाल दीजिए। और अदरक होता है, अच्छा अदरक हो या थोड़ा बहुत सूखा भी होगा तो चलेगा। तो आप उसको, अदरक को ऐसा बनाइए, बारीकी से काट दीजिए थोड़ा सा, मतलब जैसे हम नाखून काटते समय तो नाखून का छिलका कितना बड़ा जाता है, उसी तरह आप काट के डाल दीजिए। और डालने के साथ में आप, मिलता है तो आंवला, आंवला मिलता है आपके पास तो आंवला डालिए। यदि आंवला भी आपको नहीं मिलता है तो गेंदे का फूल आपको मिल जाएगा। घर में किसी के घर में होता है गेंदे का फूल, जो हल्दी रंग में फूलता है, गुलाबी रंग में फूलता है। उसके पत्ते छोटे छोटे होते हैं, बहुत हरा रहता है, यानी कि ग्रीन कलर में रहता है। वो उसके पत्ते आप तोड़कर अच्छा से हाथों में मिक्सिंग करके, आपको भी उसका 1 स्पून, छोटा सा जो प्लास्टिक स्पून हो या बड़ा स्पून हो, आपने जैसे इनको डाला, सब सामान को 1 ही स्पून से नाप कर डालिए आप। थोड़ा सा ज़्यादा भी हो जाए तो इसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। अब उतना डाल देने के बाद इसको अच्छा से हिलाइए और पानी डालकर आप खाकर, ज़्यादा नहीं, आप 4 दिन खाइए, शाम को, खाली शाम को खाना उना खा लेने के बाद। उसके बाद आपको पानी भी नहीं पीना है, जितना आपको पीना है सब चीज़ पी लीजिए, खा लीजिए। अब आपके बिस्तर लग गया है, सोने के टाइम पर आप च्यवनप्राश 2 स्पून डालिएगा, भूलिएगा मत। और उसके बाद 2 टेबल स्पून, नहीं सकते हैं तो 1 टेबल स्पून मधु का जो रस होता है, यानी कि शहद, इसको डालकर आप मिला लीजिए। और तुलसी का जो जूस होता है, या थोड़ा सा पहले एक जमा कर लीजिए, या नहीं तो आप ऐसे रख सकते हैं, वो हाथों में भी मिक्सिंग करके हम उसका जूस निकाल सकते हैं। इसको कोई बड़ा मिक्सी उक्सी का ज़रूरत नहीं है। इसके यदि आपके पास है, ऐसा सुविधा होता है तो और अच्छा है। तब इसको बना करके उसमें डाल दीजिए। तो ये सब डालने के बाद, आपको मिलाने के बाद, जो गेंदे का पत्ता का रस होता है उसे भी 1 टेबल स्पून डाल के अच्छा से मिलाइए। और थोड़ा सा पानी डाल दीजिए, जाते वो डबल ना हो जाए। जैसे कि आप जितना सामग्री मिलाते हैं, मिलाने के बाद उसको डबल नहीं होना चाहिए, जैसे कि वो मात्रा में ज़्यादा ना हो जाए। तो आप उसी तरफ से पानी थोड़ा सा हल्का डाल के, जैसे कि आपको 2 घूंट या 1 घूंट के अंदर चला जाए, तो ये सिस्टम करिए। आपको ज़्यादा पानी नहीं पीना है, क्योंकि ये गला के अंदर उसको लिकड़ते जाना है, जैसे रगड़ाते हुए वो पास होना है। तो आप ऐसे खाना वाना खा लेने के बाद कीजिए। कम से कम आप 4 घंटा उसके बाद पानी भी नहीं पिएंगे। चुपचाप आप आराम से बैठ जाइए, जितना भी खांसी हो जाए आप सो जाइए, आपको नींद भी आ जाएगा। थोड़ा बदन का जो च्यवनप्राश का शक्ति है, ये भी आपको बदन में काम करने लगेगा। और आपके कफ, या 6 महीना से आप ऐसा साउंड निकाल रहे हैं, या बूढ़े हो या बुजुर्ग हो, या कोई भी माताएं हो, बहनें हो, या बच्चों हो, या जवान हो या नौजवान हो, सबके लिए ये कारगर सिद्ध होता है। तो दोस्तों, यदि आपने ऐसा करके देखा है तो क्या रिजल्ट आया है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और आपको यदि मेरा वीडियो पसंद आए तो आप लाइक तो कर ही देंगे, ये तो मैं जानता हूँ। लेकिन इतना मैं ये कहना चाहता हूँ दोस्त, यदि आपने किया है तो भी कमेंट कीजिएगा, और यदि नहीं किया है तो भी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, आपके दिन शुभ हो।